सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसा आप सब। तो फ्रेंड, अगर आपके कार के अंदर कुछ इस तरीके का इशू आ रहा है कि जब आप अपनी व्हीकल का गियर इंगेज कर रहे हो, चाहे मैं फर्स्ट गियर की बात करूं या किसी भी गियर की बात करूं, और आपको गियर इंगेज करने पर कुछ ग्राइंडिंग नॉइस आ रही है, मींस आपको ऐसा फील हो रहा है कि जब आप गियर इंगेज कर रहे हो तो दो गियर आपस में कहीं ना कहीं टकरा रहे हैं और ग्राइंडिंग नॉइस आपको देखने को मिल रही है, तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं पर्टिकुलर रीजन बताने वाला हूं कि ग्राइंडिंग नॉइस क्यों आती है, आपके व्हीकल के अंदर ऐसा क्या इश्यू आ गया है जिस वजह से ये ग्राइंडिंग नॉइस आ रही है, और आप इसे किस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं वो भी इस वीडियो के अंदर आपसे मैं शेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड, रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन डीप में और डिटेल में मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, गियर इंगेज करने पर अगर ग्राइंडिंग नॉइस आ रही है, मींस आपको ऐसा फील हो रहा है कि दो गियर आपस में कहीं ना कहीं टकरा रहे हैं और प्रॉपरली मैशिंग उसकी नहीं हो रही है, तो इसके कुछ मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं, वो पॉइंट वाइज आपको मैं एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले जो फ्रेंड इसका रीजन होता है वो हो जाता है आपके कार के क्लच का इशू। फ्रेंड, इन केस अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके कार का क्लच कहीं ना कहीं वियर आउट हो गया है या फिर आपकी गाड़ी में क्लच का कहीं ना कहीं काम होने वाला है, तो ये भी एक रीजन होता है जिस वजह से ग्राइंडिंग नॉइस आ रही है। क्योंकि बहुत सा टाइम क्या होता है फ्रेंड, अगर आपकी कार का क्लच प्रॉपर्ली नहीं है या इन केस कार की क्लच प्लेट या फिर प्रेशर प्लेट कहीं ना कहीं खराब है, तो उस केस में प्रॉपर्ली गियर इंगेज नहीं होते। जिस रीजन से होता क्या है, जब आप क्लच पेडल प्रेस भी करते हो तो गियर जो है वो प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पाते हैं, जिस वजह से आपको ग्राइंडिंग नॉइस देखने को मिलती है। तो सबसे पहले आपको ये चीज चेक करना जरूरी है कि आपके कार के क्लच की कंडीशन क्या है। इन केस अगर क्लच प्लेट या फिर प्रेशर प्लेट कहीं ना कहीं आपके व्हीकल की खराब है या फिर क्लच काफी ज्यादा हार्ड हो गया है, तो ये भी एक रीजन होता है गियर इंगेज करने पर ग्राइंडिंग नॉइस आने का। तो सबसे पहले आपको कार की क्लच प्लेट चेक करना जरूरी है कि क्लच की कंडीशन क्या है। आप किसी भी वर्कशॉप पे विजिट कर सकते हो और क्लच की कंडीशन वहां पे आप चेक करवा सकते हो। मोस्ट कॉमन जो रीजन होता है वो क्लच का ही होता है। क्लच के खराब होने से कहीं ना कहीं ग्राइंडिंग नॉइस आती है और गियर जो है वो प्रॉपर्ली इंगेज नहीं होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट रीजन आ जाता है हमारे कार के ट्रांसमिशन फ्लूइड का, या फिर जिसे हम गियर ऑयल भी कहते हैं। अब बहुत सा टाइम क्या होता है फ्रेंड, सारी चीजें तो हमारे व्हीकल के अंदर अच्छी रहती है, लेकिन बहुत से टाइम क्या होता है, जो हमारा गियर ऑयल होता है या ट्रांसमिशन ऑयल जिसे हम कहते हैं, उसका लेवल काफी ज्यादा कम हो जाता है, या फिर हो सकता है आपने अपनी व्हीकल के अंदर गियर ऑयल काफी लंबे टाइम से चेंज नहीं कराया हो। उस रीजन से होता क्या है फ्रेंड, गियर कहीं ना कहीं प्रॉपर इंगेज नहीं हो पाते हैं। तो ये भी चीज आपको चेक करना जरूरी है कि ट्रांसमिशन फ्लूइड की कंडीशन क्या है, कहीं उसका लेवल बहुत ज्यादा कम तो नहीं हो गया, या ऐसा भी हो सकता है उसकी कंडीशन काफी ज्यादा खराब हो गई हो, क्योंकि काफी लॉन्ग टाइम से हो सकता है आपने गियर ऑयल चेंज नहीं करवाए हो। तो ये चीज भी आपको चेक करना जरूरी है कि गियर ऑयल की कंडीशन क्या है। उस रीजन से भी क्या होता है फ्रेंड, सारी चीजें तो आपकी व्हीकल के अंदर अच्छी रहती है, लेकिन गियर प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पाते। तो अगर गियर में प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं होगा, ऑयल की कंडीशन प्रॉपर नहीं रहेंगी ट्रांसमिशन ऑयल की, तो कहीं ना कहीं गियर इंगेजमेंट में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। जिस रीजन से क्या होता है, जब आप गियर इंगेज करेंगे, चाहे वो फर्स्ट गियर की बात करूं या कोई भी अदर गियर की, तो ग्राइंडिंग नॉइस कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये भी चीज आपको चेक करना है फ्रेंड। ये भी एक मोस्ट कॉमन रीजन होता है गियर ऑयल का, कि कई बार अगर उसका लेवल लो हो जाए या फिर कंडीशन बहुत ही ज्यादा खराब हो जाए, तो उस कंडीशन में भी ग्राइंडिंग नॉइस हमें देखने को मिलती है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट रीजन होता है हमारे कार का फॉल्टी सिंक्रोनाइजर। अब फ्रेंड, जो गियर बॉक्स होता है उसके अंदर जितने भी गियर हमारे व्हीकल के अंदर दिए हुए हैं, तो एक सिंक्रोनाइजर होता है जो कि प्रॉपर्ली गियर की मैशिंग करता है। अब बहुत से टाइम क्या होता है, वो सिंक्रोनाइजर जो होता है वो कहीं ना कहीं हमारे व्हीकल के अंदर फॉल्टी या फिर डैमेज हो जाता है। ये काफी रेयर केसेस में होता है। इन केस अगर हो सकता है आपकी काफी ज्यादा रफ ड्राइविंग है, तो उस कंडीशन में ये कई बार खराब भी हो जाता है। तो ये भी चीज आपको चेक करवाना जरूरी है कि कहीं आपकी कार का सिंक्रोनाइजर तो खराब नहीं हो गया है। उस रीजन से होता क्या है, जब आप व्हीकल का गियर इंगेज करोगे तो सिंक्रोनाइजर क्या होता है, गियर की प्रॉपर मैशिंग नहीं कर पाता है। जिस रीजन से क्या होता है, अगर गियर की प्रॉपर मैशिंग नहीं होगी तो दो गियर आपस में कहीं ना कहीं टकराएंगे। टकराने से होगा क्या, ग्राइंडिंग नॉइस आपको देखने को मिलेंगी और गियर प्रॉपर्ली इंगेज नहीं होंगे। तो सिंक्रोनाइजर भी आपको चेक करवाना जरूरी है, कहीं वो फॉल्टी तो नहीं है। अगर इन केस अगर वो खराब हो गया तो उसे आपको रिप्लेस कराना जरूरी है। इसके बाद नेक्स्ट रीजन आ जाता है इम्प्रॉपर गियर शिफ्टिंग लीवर या फिर गियर शिफ्टिंग केबल। अब ये जो आपका गियर लीवर दिया हुआ है फ्रेंड, कई बार क्या होता है, ये गियर लीवर के अंदर बहुत ज्यादा प्ले आ जाता है, या कहीं ना कहीं ये गियर लीवर जो है वो खराब हो जाता है। उस रीजन से होता क्या कि गियर जो है वो प्रॉपर इंगेज नहीं हो पाते। आपका क्लच भी प्रॉपर रहता है, आपकी सारी चीजें व्हीकल के अंदर अच्छी रहती है, लेकिन ये गियर लीवर के अंदर कहीं ना कहीं इशू हो जाता है। जिस वजह से क्या होता है, जब आप गियर इंगेज करने जाते हैं तो वो गियर प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पाता है, जिस वजह से गियर की प्रॉपर मैशिंग नहीं होती है और ग्राइंडिंग नॉइस हमें देखने को
मिलती है। तो गियर लीवर भी आपको चेक करवाना जरूरी है कि इसके अंदर बहुत ज्यादा प्ले तो नहीं आ गया या सेटिंग इसकी इम्प्रॉपर तो नहीं होगी है। या फिर सेकंड रीजन ये भी होता है जो आपके गियर शिफ्टिंग केबल होते हैं, लाइक आपका सिलेक्टर होता है जो शिफ्टर होता है, कई बार उसका भी इशू देखा जाता है। अगर वो केबल प्रॉपर नहीं है या फिर उसका अलाइनमेंट प्रॉपर नहीं है तो उस रीजन से होता क्या है, जब आप गियर शिफ्टिंग करोगे तो आपको ग्राइंडिंग नॉइस कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी। तो ये चीज भी आपको चेक करना जरूरी है। आपके कार का गियर लीवर और गियर शिफ्टिंग केबल, आपका सिलेक्टर केबल और आपका शिफ्टर केबल, ये दोनों आपको चेक करना जरूरी है। हो सकता है प्रॉपर्ली वो उसकी फिटमेंट नहीं हुई हो, या फिर हो सकता है अभी आपने रिसेंटली रिप्लेस कराए हो, उसके बाद आपको ये इशू देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीजें आप किसी भी वर्कशॉप पे विजिट कर सकते हो और इसे एटलीस्ट एक बार चेक करवा सकते हो। ये भी एक मोस्ट कॉमन रीजन होता है जिस वजह से गियर शिफ्टिंग में आपको ग्राइंडिंग नॉइज देखने को मिलती है। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट एक लास्ट रीजन हो जाता है पुअर ड्राइविंग टेक्निक्स। अब बहुत से लोगों का क्या होता है फ्रेंड, ड्राइविंग कंडीशन कहीं ना कहीं प्रॉपर नहीं होती है, लाइक वो काफी ज्यादा रफली अपनी व्हीकल को ड्राइव करते हैं, उस रीजन से भी ग्राइंडिंग नॉइस आती है। बहुत से लोग ये भी करते हैं कि क्लच पेडल प्रॉपर्ली प्रेस नहीं करते, बस जल्दबाजी में कैसा भी क्लच पेडल प्रेस करते हैं, या हो सकता है हाफ क्लच ही प्रेस करते हैं और गियर को इंगेज करने की कोशिश करते हैं। उस रीजन से क्या होता है, अगर क्लच पेडल प्रॉपर्ली प्रेस नहीं है, फुल्ली प्रेस नहीं है, तो उस कंडीशन में जब आप गियर शिफ्ट करोगे तो कहीं ना कहीं आपको ग्राइंडिंग नॉइस देखने को मिलेंगी। होता क्या है, क्लच जो है वो प्रॉपर्ली डिसएंगेज नहीं हो पाता है। अगर क्लच प्रॉपर्ली डिसएंगेज नहीं होगा और ऐसे कंडीशन में आप गियर शिफ्टिंग करने की कोशिश करोगे तो कहीं ना कि ग्राइंडिंग नॉइस आपको डेफिनेटली देखने को मिलना ही मिलना है। तो फिर ड्राइविंग टेक्निक का भी एक रीजन होता है जिस वजह से हमारे कार के गियर शिफ्टिंग में हमें ग्राइंडिंग नॉइस देखने को मिलती है। तो फिर ये कुछ मोस्ट कॉमन रीजन है जिस वजह से आप जब अपनी व्हीकल का गियर शिफ्ट कर रहे हो तो आपको ग्राइंडिंग नॉइस अपनी व्हीकल के अंदर देखने को मिल रही है। तो अगर ये सारी चीजें आप अपनी व्हीकल के अंदर चेक कराते हो तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली रिजॉल्व हो जाएंगी। तो फ्रेंड आशा करता हूँ सारी चीजें आपको अच्छे से समझ गई होंगी, और इन केस अगर आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं या फिर अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।